अभी हमने एक मसला रिकॉर्ड किया था कि नमाजी अगर नमाज की हालत में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कह दे तो क्या उसकी नमाज टूटेगी या नहीं। अब एक नया सवाल ये आया है कि अगर किसी और आदमी को छींक आई और नमाजी ने उसको सुना और उसने उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कह दिया, तो क्या नमाजी अगर अपनी नमाज की हालत में छींकने वाले के जवाब में यरहमुकल्लाह कहे तो उसकी नमाज बाकी रहेगी या टूट जाएगी। जवाब यह है कि ऐसा कहना भी नहीं चाहिए, और अगर गलती से किसी ने यरहमुकल्लाह कह दिया छींकने वाले के जवाब में, उसकी नमाज खत्म हो जाएगी।